जो लोग बेंडिंग का काम करते हैं वो इस टूल का यूज तो अवश्य करते होंगे। तो इसे किस तरीके से बनाया जाता है, चलिए हम आपको वीडियो में बनाकर दिखाते वेल्डिंग हैं। फ्रेम बनाने के लिए सबसे पहले 2 लोहे की रोड ले लेनी है, उन्हें कुछ इस तरीके से फ्रेम का आकार दे देना है। उसके बाद पिन लगा के 2 नट बोल्ट पे इस तरीके से वेल्डिंग रख देनी है। वेल्डिंग रख देने के बाद उसके बाद एक स्प्रिंग लेनी है, उसे इस नट बोल्ट में इस तरीके से कुछ फंसा देना है और फिर इन दोनों को आपस में जोड़ने के लिए एक खास तरीके की पिन को इस तरीके से इसे जोड़ देना है। इसके बाद एक साइड पर इस तरीके से होल कर लेना है और उसके अंदर एक वायर को इस तरीके से लगा देना है। जैसे ही आपका वायर लग जाएगा उसके बाद वेल्डिंग फ्रेम बन के आपके रेडी हो चुका है। कुछ इस तरीके से आप वेल्डिंग रख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।